पंजाब के 40 साल के फ्लड के पीछे सिर्फ बारिश नहीं है, बल्कि ये क्लाइमेट चेंज है। पाकिस्तान पंजाब में 1400 प्लस गांव पानी में डूब चुके हैं और वहां पर 20 लाख से भी ज्यादा लोग अफेक्ट हो गए हैं। फसलें गायब हो गई हैं, गांव उजड़ चुके हैं और अब पूरी की पूरी इकोनॉमिक क्राइसिस में आ गई है। और ये हाल सिर्फ पाकिस्तान पंजाब का नहीं है, इंडियन पंजाब का भी सेम ही हाल है। 1000 से ज्यादा गांव फ्लडेड हो चुके हैं और 3 लाख एकड़ खेती खत्म हो चुकी है। ये सिर्फ एक फ्लड नहीं है, ये क्लाइमेट क्राइसिस की असली तस्वीर है। मॉनसून अनप्रेडिक्टेबल हो रहा है, नदियां ओवरफ्लो हो रही है और सारी की सारी प्लानिंग फेल हो रही है। और एक्सपर्ट्स का कहना है अगर हमने अभी इन चीजों को नहीं रोका तो ये फ्लड्स आगे बढ़ते ही जाएंगे। पंजाब की ये ट्रेजेडी एक रिमाइंडर है, अगर आज क्लाइमेट चेंज को नहीं रोका तो इसी तरह कल पूरा देश पानी में डूबा मिलेगा। सोचो और अभी डिसाइड करो, क्लाइमेट को प्रोटेक्ट करना है